हाय फ्रेंड्स, मैं हर्ष मिश्रा। मैं आप सबको आज बताऊंगा कि किस कहीं का भी ट्रेन को कैसे देखते हैं कि कहाँ पे है या कौन सा प्लेटफॉर्म पे आएगा, कितना बजे टाइम है। सारा चीज़ आज मैं आप सबको बताऊंगा। सो स्टार्ट करने से पहले मेरा चैनल को सब्सक्राइब कर दें एंड लाइक करें। उसके लिए फ्रेंड्स आपको अपने फ़ोन का डाटा ऑन करना होगा और आना होगा प्ले स्टोर में। और प्ले स्टोर में आने के बाद खुल रहा है फ्रेंड। प्ले स्टोर में आने के बाद आप सबको सर्च कर लेना होगा वेयर आप सबको सर्च कर लेना होगा वेयर इज़ माई ट्रेन। सो फ्रेंड खुल गया ये वेयर इज़ माई ट्रेन। सो मैंने पहले से इंस्टॉल कर रखा है, तो मैं ऑन करता हूँ, आप लोग इंस्टॉल कर लीजिएगा। और यहाँ पे आने के बाद इसे ओपन करेंगे। इसमें कुछ भी नहीं सेटिंग वेटिंग करना है। इसे ओपन करने के बाद फ्रेंड्स आप लोग को यहाँ पे सेटिंग वेटिंग जो भी करना हो कर सकते हैं। इसमें लैंग्वेज वगैरह जो भी आप हिंदी में यूज करना चाहे तो हिंदी कर सकते हैं, इंग्लिश में यूज करना चाहे इंग्लिश कर सकते हैं। यहाँ पे देख लीजिए फ्रेंड, लैंग्वेज है, जो भी लैंग्वेज में आप यूज करना चाहते हैं वो लैंग्वेज कर सकते हैं। उसके बाद इसको सर्च करते हैं। सपोज हम रांची टू न्यू दिल्ली सर्च करते हैं। सर्च कर लिया तो देखिए फ्रेंड, रांची से न्यू दिल्ली आज की डेट में इतनी सारी ट्रेन है। और आपको जो भी डेट में देखना है तो आप यहाँ से डेट ऑन कर सकते हैं। टुमारो थी, 2 डेज, जो भी मतलब डेट में आप देखना चाहते हैं, फिर कैलेंडर में भी सर्च कर सकते हैं जो भी डेट आपको देखना हो। और ये सब सारी ट्रेन है। देखिए फ्रेंड, इसका टाइमिंग भी यहाँ पे बता रहे हैं, 4:45 पे है यहाँ रांची में है, और 10:55 पे वहाँ दिल्ली उतार देगी। ये हो गया गरीब रथ, ये खुल गया, देख लीजिए फ्रेंड्स। और यहाँ देखिए ये सारी जगह का प्लेटफॉर्म नंबर बता रहे हैं। जैसे देखिए यहाँ ये रांची में प्लेटफॉर्म नंबर 1 पे आएगा, यहाँ पे देख सकते हैं आप, यहाँ पे लास्ट में प्लेटफॉर्म नंबर 1 लिखा हुआ है, यहाँ पे देखिए रांची में। उसके बाद फ्रेंड्स, उसके बाद देखिए बरकाकाना जंक्शन में यह प्लेटफॉर्म नंबर 3 पे आएगा, मतलब 3 पे है। टोरी जंक्शन पे देखिए फ्रेंड्स प्लेटफॉर्म नंबर 5 पे आएगा। ऐसे ही करके सारे मतलब प्लेटफॉर्म नंबर पता कर सकते हैं। और मतलब ये जैसे चलते रहेगा वैसे आप ये भी देख सकते हैं कि ट्रेन अभी कहाँ पहुँची है, कहाँ जाएगी। तो सारी चीज़ यहाँ पे मतलब देख सकते हैं। देख सकते हैं फ्रेंड्स। ठीक है फ्रेंड्स, आप ये ऐप मतलब ज़्यादा MB का भी नहीं है, आराम से यूज कर सकते हैं। ओके फ्रेंड्स, बाय एंड लाइक एंड सब्सक्राइब करना ना भूलना मेरे चैनल को।